चेरापूंजी मेघालय में बसा एक छोटा सा शहर दुनिया का सबसे ज्यादा बारिश वाला स्थान है। लेकिन क्यों? भौगोलिक स्थिति। चेरापूंजी खासी पहाड़ियों में 1300 मीटर की ऊंचाई पर है। बंगाल की खाड़ी से आने वाली नम हवाएं इन पहाड़ियों से टकराती हैं, जिससे भारी बारिश होती है। मानसून का प्रभाव। दक्षिण पश्चिम मानसून यहां जून से सितंबर तक जमकर बरसता है। सालाना औसत बारिश 11,797 मिलीमीटर। प्रकृति का करिश्मा। यहाँ के जंगल, झरने और लिविंग रूट ब्रिज बारिश की वजह से और खूबसूरत है। चेरापूंजी की बारिश और खूबसूरती को देखने का मन है तो कमेंट में बताइए। और हाँ, ऐसे रोचक फैक्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर